नमस्ते गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स मु नीलाचल परिडा ओडिशा पोल्ट्री फार्म चैनल आ गोटे देख आप स्वागत। आज वीडियो बहुत स्पेशल स्पेशल इन द सेंस नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल रो विज्ञापन हिसाब से 1 जनवरी 2023 ठारू सबु गुड़ाक ओपन सेड बंद कर दिया जिवो। चलंतु ये वीडियो माध्यम आम विशेष करी आलोचना करवा कौन एत बड़ प्रॉब्लम तैयारी होगा जाऊँ प्रॉब्लम सॉल्यूशन कौन आम जो यूनियन पर चिंता कले आम देखिले 3टा कैटेगोरी फार्मर आम सामने को आसले। किछि फार्मर बहुत इंटरेस्टेड आग्रही अच्छा आउ किछि फार्मर कन्फ्यूज अच्छा आउ किछि फार्मर एकदम फियर रे डर रे अच्छा। जो मैंने आग्रही अच्छा इंटरेस्टेड अच्छा विषय में विशेष कर किछि कथा बानी कारण से कौन ना कौटे आगो को बा भविष्य को देखिबार समर्थ हो पारुछंती। चलतु आज वीडियो आम स्पेशली कथा बा जो मैंने कन्फ्यूज अच्छा और जो मैंने फियर अच्छा से सब फार्मर मान एबे मुद्दा एटा नहीं जे जड़े फार्मर भयर अच्छी बा कन्फ्यूज अच्छी मुद्दा यहाँ जे प्रकृत में यूनियन आवश्यकता प्रति फार्मर को अच्छी ना नहीं आम चलतु आज वीडियो टोटाली डीपली या ऊपर आलोचना करियो। वीडियो टिके लंबा हम किंतु आम जो कौन तथ्य बेस रे कथा होचंदी लंबा हेले भी आम टिके पेशेंस रो सहित सुनिबा। वीडियो रो लास्ट रे आम कथा बाजे यार सॉल्यूशन कौन आ यूनियन पाखरे कौन कौन सॉल्यूशन अछि। चलतु एबे वीडियो को आरंभ करबा। गला 14 डिसेंबर 2021 रे माने ठीक आज की 15 दिन तले ऑल इंडिया न्यूज रे गोटे कट पीस आसी जोड़ा आपण मानको आज ग्रुप रे शेयर हेछि आपण माने देखिथिबे भी आ मु तार कट पीस साइट रे भी लगै दोछि। मु ए कट पीस को पढ़िला परे या को टिके डीपली रिसर्च करिया पे आरो सोर्सेस को गली ऑनलाइन रे जो सब सोर्सेस खोजिली सेथरु मु किछि जिंस जानिया पाइली जे 2015 रे एनजीटी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल्स से गोटे एक्ट तैयारी करथिला पोल्ट्री फार्म रे होथिबा पॉल्यूशन कंट्रोल पाई बोली से किछि नियम करथिला। ता भितर मोटामोटी किछि नियम ऊपर कथा बा। प्रथम जिंस हला एनजीटी कहवा हिसाब से 25,000 रु अधिक कैपेसिटी वाला फार्म बा गोटे जगार 25,000 रु अधिक जदि फार्म रोचंदी ताहले ताको आमे कोन ना कोटे बड़ फार्मर हिसाब रे बा कमर्शियल फार्मर हिसाब रे नबा। ए सब फार्म को काम रे लगाया पइली बहुत गुडा नियम अछि ता भितर मुख्य मुख्य जदि किछि नियम ऊपर कथा बा। प्रथम जिंस हला जे ए सब एटा गोटे गोटे प्रोवाइडेड रहवा दरकार एइथरे पब्लिक जेमति से जगह भितर को बारंबार प्रवेश न करिवे ता पई ध्यान देबा दरकार। द्वितीय पॉइंट होची ये दूरता केतिक रहबा दरकार एनएच टू दूर रहबा दरकार। देन जोटे जनबसति अच्छी से कम से कम 600 मीटर रहबा दरकार। एमती आउरी बहुत गुडे गाइडलाइन सहित एथिरे मुख्य आ गोटे पॉइंट ए सब फार्म एरिया रे बायो सिक्योरिटी बहुत टाइट हवा दरकार। किंतु एई नियम को वर्तमान नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल्स चेंज कर दी। ये जो चेंज करछि या पछरे कौन गेम अच्छी कौन एनजीटी प्लानिंग अच्छी सरकार कौन करिया चाहछथि कौन एथिरे फार्मर लाभ हम लॉस हम बहुत गुडे तथ्य को लेकर कथावा। आशा करछि आपण माने वीडियो को लास्ट रंगे देखंतु तापर कौन से गोटे निर्णय नियन। 14 डिसेंबर 2021 रे एनजीटी वर्तमान कौन कला ए जो बड़ फ्लॉग बा कमर्शियल फार्म कहले 25,000 कैपेसिटी की मिनिमम बुझुतला ताको से कौन कला गोटे नुआ रूप दे देला 5,000 बाड़ जोठे गोटे जगह रहउछन्ती से वर्तमान को कमर्शियल फार्म बा बड़ फ्लॉग रे काउंटिंग जीवा और सेठे एनजीटी सबु जाक नियम लागू होबो। ता सहित एडिशनल गोटे क्लॉज ऊपर विशेष करके सेथिरे कथा होइछन्ती जे ये जो ओपन साइड रे माने हमर जो ओपन फार्म चलछि ओपन साइड रे आ 5,000 रु अधिक फ्लॉग चाष हे परिबो नाही। लाइन डो भल से सुनंतु ओपन साइड रे 5,000 रु अधिक फार्म आपण गोटे जगह रे करि परिबे नाही। ता पई आपण को क्लोज साइड जदि आम जदि शॉर्ट फॉर्म तक कहबा इसी साइड एनवायरमेंटल कंट्रोल साइड को वर्तमान समस्त को मूव होगा को पड़िबो। सब पेज रहिला ये गोटे पॉइंट रे ता अर्थ एनजीटी आ सरकार स्टेट पॉल्यूशन बोर्ड सेंट्रल पॉल्यूशन बोर्ड समस्त ए जिंस चाहउचंती जे कोन ना कोठे 5,000 रु अधिक फार्म वर्तमान ओपन साइड हिसाब रे केही भी फार्मर चलै परिबे नाही। कारण कौन कारण हला जे ए जो कुकुड़ा फार्म एइथरे 2015 गोटे पिटिशन मो बाकायदार वर्ड फाइल आपण मानको ग्रुप रे शेयर कर देबे आपण माने सेडू पढी परिबे टोटली डीपली ओडिया रे ताको मु आक्षरिक रूपांतरण करछि आपण माने ताको पढी परिबे आ इजी रे बुझी परिबे। 2015 रे हेइथिबा गोटे पीआई हिसाब रे कुकुड़ा फार्म द्वारा एयर पॉल्यूशन वाटर पॉल्यूशन आ एनवायरमेंटल पॉल्यूशन होबार चांसेस थाउछि। सेथि पई बोली नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड स्टेट पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड समस्त डिसाइड करिसंदी जे एबे 5,000 रु अधिक कैपेसिटी सब फार्म को इसी फार्म रे कन्वर्ट करने को बाध्य हो माने नुआ एक्ट हिसाब रे
आमे वर्तमान ओपन साइड रे कौन सी गोटे एरिया रे मो लाइन टाक भलसे ध्यान दिंतु गोटे मालिक सेम लिखाई कौन सी गोटे स्पेसिफिक एरिया रे 5000 रु अधिक फ्लो करें प्राइमेसिस भितर भी आप 5000 रु अधिक फार्म करें ना एथुर किसी क्वेश्चन बाहर की आस प्रथम क्वेश्चन है केबठू ए सब नियम लागू हम द्वितीय क्वेश्चन है ए सब प्रकृत में लागू हम ना ये गोटे हवा हवाई कथा तृतीय जिन किए ए सब को लागू कर चलतु ए 3टा पॉइंट को आम विस्तार भाव कथा प्रथम पॉइंट ये आसूचे केबेठू ये लागू हम आसंता ठीक गोटे वर्ष पर माने 1 जानुआरी 2023 टू ए नुआ नियम लागू हम जो थे आप 5000 रु अधिक फ्लो को गोटे एरिया रे बा गोटे ओनर करें आपको इसी साइट रे कन्वर्ट कराया पड़ो। एवं द्वितीय जिनस आसटा प्रकृत में लागू हम कि ये गोटे बड़ क्वेश्चन आज्ञा ये जिन मानिक चलते येस 100% ए जिनस लागू हम कारण कौन ना विश्व में आप जो सब एडवांस कंट्री अच्छा जो सब कंट्री विकासशील कंट्री हो सारी से सब जगह आप देखिए ओपन पोल्ट्री फार्मिंग कोड ना कोटे मना ही अच्छे जेहेतु कि इंडिया भी मास पॉपुलेशन आउ विकासशील देश भितर गोटे होची तेणु धीरे धीरे भारत में भी ये जिनटा को बंद करने सरकार मनसा चलती। एवं 3 नंबर क्वेश्चन आसे प्रकृत में आपको लागू किए कर ये गोटे सबुठ दमदार आ जरूरी समस्त जानिबा पॉइंट या लागू आमर शासन कल कर कहीं कर एबे आपण गोटे जिनस कहतु जिते गवर्नमेंट एत बड़ गोटे जिनस को लागू कर कौन ना कोटे बाहर बहुत गुड़े कंपनी इन्वेस्टमेंट करने को इंडिया को आसबे इंडिया रू बहुत गुड़े बड़ बड़ कंपनी भी इन्वेस्टमेंट करने को आसबे ए सब जो इन्वेस्टमेंट हम आमर अधिकारी ठू नहीं मंत्री नेता समस्त पीसी भी तो बहुत बढ़िया मिल ना जेहेतु कि या सरकार भी भल देखई पारे जे आम पोल्ट्री इंडस्ट्री ओपन साइड जो गंधिया मैला होता कौन ना कौट आम एडवांस लेवल को नहीं गलु आम देश को आगेलु प्रमोशन करने सुविधा हम ता सहित प्रॉफिट अच्छे से सरकार विभाग आ मंत्री समस्ते या समर्थन करेंगे आउ किए समर्थन कर सब कंपनी ये समर्थन करेंगे जेतिक सब एक्जिस्टिंग कंपनी छोट रू बड़ अच्छा आपणकर कई गोटे छोट कंपनी हो बा कौन से एमएनसी कंपनी हो समस्त ये राजी हे कारण कौन कंपनी कौन लॉस हो कंपनी फीड बदल पड़ू कि चिक बदल पड़ू कि प्लांट बदल पड़ू कि मेडिसिन बदल पड़ू कि सिस्टम बदल पड़ू किसी बदल पड़ूनी किंतु देखा जब कंपनी बहुत गुड़े लाभ हो जो छोट छोट गुड़े लोक डील करूला सी बर्तमान बड़ बड़ कम लोक डील कर कम स्टाफ कम लेबर कम ट्रांसपोर्टेड कम खर्च रे कंपनी बर्तमान कम हो तेणु कंपनी भी सब जिन को लागू कर आगुआ आसो एवं आउ किए को साहाय्य करेंगे जेतिक सब बिग प्लेयर्स अच्छा बड़ बड़ बिजनेसमैन अच्छा इंडिया समस्ते आपको लागू करने आगू आसबे कारण आज टाटा अंबानी अडानी बिग बाजार ग्रोसरी बिग बास्केट ये जो बड़ बड़ कंपनी अच्छी ए समस्त पाखे प्रचुर पैसा अच्छे से माने नुआ नुआ सेक्टर खोजते कौ सेक्टर में से इन्वेस्टमेंट करेंगे पोल्ट्री गोटे रेडीमेड सेक्टर मिल से बहुत पैसा नहीं आसबे सेक्टर उपर कब्जा करेंगे धीरे धीरे बिजनेस को बढ़ेबे से सब बड़ बड़ कंपनी ये इंटरेस्टेड हे आउ किए इंटरेस्टेड हो पार फॉरेन इन्वेस्टर्स किंबा फॉरेन मैन्युफैक्चरर जो माने इंडिया बाहर बड़ बड़ कंपनी अच्छा जो माने ए सब रिलेटेड पोल्ट्री सेट तैयारी करवा हो इक्विपमेंट तैयारी करवा हो इसी फार्म सेटअप करवा हो किंबा पोल्ट्री बिजनेस रे जो माने अछंदी से माने इंडिया को आसबे बहुत धरणर इन्वेस्टमेंट बढ़िबो सरकार को भी से जिनस सुहाइबो कंपनी की सुहाइबो इंडिया परिका एते बड़ बाजार तांको अति सहज रेडीमेड बाजार मिल जिवो। एबे लास्ट गोटे क्वेश्चन आछि आउ किए साहाय्य करिवे आपण माने जो माने समस्त वीडियो देखुचंदी स्मॉल एंड मीडियम सब फार्मर भी आपण माने सहयोग करिवे बुझी हलानी बोधे आपण मैंने कहीं सहयोग करेंगे आपण छोट फार्म बड़ फार्म रे कन्वर्ट होची गोटे फार्म को कन्वर्ट कर 30-40 लाख टका खर्च आपण मैंने कौन 30-40 लाख टका इन्वेस्टमेंट करके निजे इसी फार्म को जापरेनि राइट आपण मैंने वर्तमान बड़ इन्वेस्टमेंट करके इसी फार्म को जापरेनि सो ये जो पूरा आम कुकुड़ा फार्मर को छाड़े बाकी समस्त जो आम परिवेश अच्छा समस्त को जिनटा सुहाइब समस्त गोटे नुआ बिजनेस स्कोप मिल गोटे नुआ आदाय कर बाट मिल से समस्त ये इंटरेस्ट हे किंतु जदि स्वार्थ कार खराब होले केवल छोट आ मध्यम वर्गर कुकुड़ा चाषी मानकर ही सिचुएसन बहुत खराब हम। एवं गोटे क्वेश्चन आसे छोट फार्मर जदि 5000 रु अधिक कुकुड़ा सबू इसी फार्म रे कन्वर्ट हो ताल तो छोट कुकुड़ा फार्म सब चलला कौन असुविधा आपड़ टे निजू निजे गोटे मिनट पर चिंता करके देखूँ कौन सी भी जिते पॉलिसी होची कौन सी भी जिते पॉलिसी होची गवर्नमेंट कौन करे ना ताको मझीरू भाग कर दिए
ऊपर लेवल टाक सी प्रथम डिस्ट्रीब्यूट करे बाकी ऊपर लेवल एत हेवी हो जाए ऑटोमेटिक तल लेवलटा खराब हो जाए। यार आप गोटे साधारण एग्जांपल जानीपर आज की 2-3 वर्ष तले जियो आसला मार्केट को जियो जो आसला ता पूर्व 11टा टेलीकॉम कंपनी इंडिया रे काम करथिले समस्त बहुत बढ़िया चलथिले एक से बढ़ के एक सर्विस चलता सब बढ़िया चलता। जियो आसला गोटे बहुत बड़ कंपनी सी लोक फ्री रे दबा आरंभ कला फ्री रु आज सिचुएसन कौन पाखापाखि 3टा कंपनी चलती बाकी सब कंपनी बंद हो गला आउ जियो चक्कर रे गोटे नवरत्न कंपनी बीएसएनएल जोटा सेंट्रल गवर्नमेंट रो निजस्व कंपनी सी भी कोना कोटे बंद होगा बसला। देखंतु फ्री कॉल रो हेबिचुड होकर आज आम कौ जगह पहुँचले जार अधिक मोबाइल आवश्यक पड़ूनी सी भी पर डे 8 ରୁ 10 टंका दौर चार्जेस दौर ना ना आपण भी ठीक सेमतिका जेहेतु कि 5000 रु ऊपर को अधिक फार्मर से सब क्लोज हो बंद हो कंपनी मान को कम करवाटा इजी हम तापर आउ गोटे पॉलिसी पलि आसो नाई नहीं केवल 5000 रु अधिक नुह ये छोट मोट 1000-1500 समस्त कुकुड़ा चाष कर समस्त पल्यूसन कर सब फार्म को बंद कर दिया जाओ कन्वर्ट करा जाओ छोट फार्मर कन्वर्ट कर सी कौन ना कौटे बिजनेस बंद करा पड़ो। आम बर्तमान जाएंगे वीडियो रे जहाँ कथा आपण मैंने कौन बुझुंट मुझे एति बुझुची जे एक तो छोट फार्मर जदि ता पाखे कैपेसिटी ना कैपेसिटी बिल्ड करके सी इसी गोटे बड़ इन्वेस्टमेंट को ओल्हेब जदि ना सी देसी कुकुड़ा पिग फार्मिंग छतु फार्मिंग एमती अन्य कौन जिनस को ओल्हेब से ब्रॉयलर फार्मिंग आ इंटीग्रेशन फार्मिंग रू दूर पड़ो मत ये जिन क्लीयरली बुझा पड़ी जदि आपण मानक भी क्लीयरली बुझा पड़ी वीडियो लास्ट जाएंगे देखो आम आ बहुत गुड़े जरूरी आ इंपोर्टेंट पॉइंट उपर बर्तमान आज कथा हवा। एबे गोटे क्वेश्चन आसुछि किछि फार्मर मान मन गोटे क्वेश्चन आस छोट बा मध्यवित्त फार्मर मान को कौन लॉस हो पारे कहीं से एत बड़ जो आगु को प्रतिस्पर्धा जो कंपटीशन आसुछि कंपटीशन रे पछे जी बोली मु भाबुछि चलतु से बर्तमान कथा प्रथम जिन बहुत फार्मर पाखे आज टाइम रे सुटेबल आउ सफिशिएंट लैंड ना जो फार्मर मान पाखे लैंड अच्छी से पाखे इन्वेस्टमेंट ना आउ जो फार्मर मान पाखे इन्वेस्टमेंट किसी थिला से माने लगे देइचंदी जेहेतु कि से पैसा को से माने बाहर करना बैंक लोन किंबा अन्य कौन सी करी से माने एते 30-40 लाख टंका इन्वेस्टमेंट करिया पे से माने राजी हेबेनी जदिओपि आपण एसबुर बंदोबस्त कर छाड़ले भी किसी फार्मर को प्रॉपर कम्युनिकेशन नहीं रोड रो सुविधा ठीक नहीं वाटर रो सुविधा ठीक नहीं इलेक्ट्रिसिटी रो सुविधा नहीं आ जदि इसी फार्म आपण कर कौन ना कौटे 24 आवर इलेक्ट्रिसिटी भी आवश्यकता रोचे एमती बहुत गुड़े जिनसर लेकुना रोचे छोट आ मध्यम धरण फार्मर मान पाखे आउ एसबू फार्मर कौन ना कौटे धीरे धीरे बंद होगा जाउछंती। एबे गोटे क्वेश्चन आसुचे मु कोड भी सब सेटराइट करदेली फंड रो मैनेजमेंट कली लैंड रो मैनेजमेंट कली आ गोटे इसी फार्म कली एबे तो मो फ्यूचर सिक्योर ना वर्तमान भी आपनकर फ्यूचर सिक्योर हो पारिबो ना कारण एक तो गोटे वर्ष भीतर आम सब जिन ऑर्गेनाइज करवा बहुत टफ दुई रे जदि भी ऑर्गेनाइज करचंदी ये जो बड़ बड़ प्लेयर आसवे से माने जो मोनोपोली मार्केट तैयारी करिवे से माने जो सिस्टम तैयारी करिवे से सिस्टम रे आमे कोन ना कोटे धीरे धीरे बंद हो लोप पाई जमती आम टिके पूर्व कथा जियो आसला मार्केट को गोटे बड़ प्लेयर होकर सी कौन कला कौन ना कौटे 9टा टेलीकॉम इंडस्ट्री को जो मैंने वेल एस्टाब्लिश्ड बहुत बड़ फंडिंग थिला इंफ्रास्ट्रक्चर थिला से बिजनेस रनिंग रे चलता प्रॉफिटेबल चलता किंतु एते बड़ बड़ कंपनी की जदि जियो डोमिनेट कर पार्छ रिलायंस जो दिन ए प्लेयर्स को आसीबो कॉर्पोरेट फार्मिंग को आसीबो जतलो निजे इसी सेट करके चलेबो से समय भाबुन तो सी आपण मान को सर्वाइव करिया को दबो टिके भावतु जो मान को लगुच से नाई ये सब जिन सत्य भी से चली जापरेंगे से वीडियो को ये छाड़ दे पारे जदि आपन को लगुच एत बड़ प्रॉब्लम को आपण मैंने फेस करें तार समाधान बाहर करें वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करूँ कारण बहुत फार्मर आ विषय जाना सब फार्मर आ विषय जानवा निहाती अत्यंत आवश्यक। ये आउ गोटे क्वेश्चन भी आसपे किसी आम भितर भी किसी फार्मर देढ़ वर्ष अच्छा चालाक अच्छा से भावे सरकार कौन एत बड़ अन्याय होगा देवे ये देवे सी देवे सी देवे बहुत किसी जिन लोक वकिलाती करपारती किंतु मुझे कही सरकार आपको केमी लागू करेंगे चलतु ताऊपर आम कथा जमी आम बहुत गुड़े वीडियो बहुत गुड़े मीटिंग मध्यम कही सरकार बा कौन सी कंपनी पाखे प्रॉपर डाटा नहीं केते कैपेसिटी फार्मर अच्छा केते कैपेसिटी फार्म अच्छी किसी भी डाटा नहीं तेणु सरकार कौन करेंगे जमती ओडिशा रे रजिस्टर्ड फार्मर को संख्या 200 रु कम ऑल ओवर इंडिया आप देखिए बोले 2000 कि 3000 फार्मर बाहर सो सरकार आराम रे लोक को कन्विन्स कर सरकार कन्विन्स कर 2-3 हजार लोकंर स्वार्थ ठू बहुत बड़ जिन आम करने चाहूँ आम देश को मॉडर्न दिगरे ना चाहूँ
खाद्य पदार्थर स्वच्छता बोली आम क्वालिटी प्रडक्ट तैयारी करने पोल्ट्री इंडस्ट्री रे गोटे नुआ रूप देवाक चाहूँ चाहिए सरकार को बंद कर केमिति ना धरी नि जाऊ आम देखा 3000 फार्मर ऑल ओवर इंडिया रे रजिस्टर्ड अच्छा ता भितर तो एमती 2000 फार्मर बाहर जो मैंने इसी सेट अलरेडी अच्छा बाकी रहा 1000 फार्मर कथा 1000 फार्मर को आराम रे किसी फार्मर को कन्वर्ट कर दिज्व पेपर रे देखापी न्यूज चैनल देखापी किसी फार्मर ऑटोमेटिक इंटरेस्ट भांगी बंद करदे किंतु ये जो 3000 भितर स्मॉल और मीडियम कैटेगोरी फार्मर ही जाऊना माने आपण मुझे लिस्ट रे ना ही ना आमर हेले लिस्ट तैयारी करने आम तो बर्तमान चेष्टा कर या चतुरतार सहित सरकार चाहिए अति सहजरे मैनेज करदे पारे आउ कौन करें सरकार चलतु कथा जो सब स्मॉल और मीडियम रेंज रो फार्मर अच्छा से एतटा अपडेट ना देखो एग्रीमेंट रे पेपर रेट रे बहुत जगह फार्मर को लुटा होची कॉस्टिंग रे एफसीआर रे फार्मर आज जाएंगे जानी एते बड़ बड़ लेवल रो गेम फार्मर जानी परिबो कि आज्ञा जानी परिबोनी प्राय फार्मर जानी परिबेनी से जानिला भितरे याकू गोटे बिल पास करिकरी गोटे लॉ तैयारी करिकरी आर लीज टेंडर जहाँ जहाँ सब सरकारी कलर कार्यक्रम रोचे से सब करिकरी ताको ऑलरेडी फाइनल कर दिया जाय जदि ए सब जिंस लागू हो गला तापर फार्मर कौन करिवो सब फार्मर गेट टुगेदर हे जमती चाषी मैंने आंदोलन करते कुकुड़ा फार्मर सब गेट टुगेदर हे रेजिस्टर करेंगे यूनियन करेंगे आंदोलन करेंगे आंदोलन कलापर कथा रहिबो न रहिबो से बिल रिटर्न हम न हम तार कौन ग्यारंटी नहीं एबे आपण माने गोटे जिनस कहतु पर सब जिनस हो सारा पर जो कहते हाथ गुड़ कहूणी कि बही सारा पर आम प्रिपेयर हवाटा ठीक ना वर्तमान प्रिपेयर हवाटा ठीक जो मानक लगुच एवं भी यूनियन करने राइट टाइम आसनी से वीडियो को ये छाड़ी पारे आउ जो मानक लगुच ये यूनियन करी आम एत बड़ आगू जो आसूा प्रॉब्लम को फेस करें वीडियो को लाइक और शेयर करूँ कारण सब फार्मर जाए सब इनफॉरमेशन पहुँचवा सबुठू बहुत जरूरी चलतु आउ कौन गेम हो पार आम टी आलोचना करवा जो सब बर्तमान को बड़ फार्मर अच्छा किसी एमएनसी आगे किणदे पारे सहित पार्टनरशिप करदे पारे भाई तुम जगह अच्छे तुम सेटअप अच्छे आम आगे कन्वर्ट कर इसी साइड कन्वर्ट करदे तुम 40% रहा 60% रमती किसी कर जो मैंने आगधाड़ी फार्मर से एमएनसी मैंने नहीं जाए या द्वारा कौन हम ना जो मैंने आज टाइम ये चिंताधारा बसन जे फीड क्वालिटी चिक क्वालिटी आउ कॉस्टिंग एफसीआर ठीक कर फार्म चल ने से आगू को टी स्टॉल बा फास्ट फूड सेंटर किंबा जेहेतु पोल्ट्री थिले चिकेन काउंटर करके ही बसिया पड़ो ता छड़ा फार्मर सेमिति कौन सी मत बड़ फ्यूचर देखा जाऊनी आशा करुँच बर्तमान जाएंगे वीडियो आम जहाँ सब कथा आगू कौन कौन प्रॉब्लम अच्छे आप बुझीपारे वीडियो टी लंबा है आउ आम अल्प 2-3 मिनट कथा जे आम जानवा जदि आम आज टाइम यूनियन कर कौन कौन फैसिलिटीज हो पार प्रथम जिनस जो सरकार पाखे डाटा ना आम डाटा प्रोड्यूस करके सरकार को दे पार आ सब फार्मर मानकर आम गोटे गोटे फार्मर आईडी बा फार्मर रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं पार यार फायदा कौन हो भी आम कथा आवश्यक क्षेत्र में से सब डाटा को लेकर आम धारणार बसीपर पब्लिकली जापर कि जदि आवश्यक पड़े सुप्रीम कोर्ट जाए आम से डाटा नहीं जापर फार्मर मान संख्या एत बड़ा किसी एमएनसी फायदा बोली एत गुड़ा फार्मर को कौन ना कौटे कैरियर को बर्बाद कराऊँ जीविका को नष्ट कर दि जाऊँगी आम ये जिनस सर्वोच्च न्यायालय जाएंगे नहीं कथाटा को रखिपर एंड निजर जहाँ सब सुविधा असुविधा प्रॉब्लम अच्छी बर्तमान ठू आम जब सरकार को कह आरंभ करवा सरकार आम भितर भी गोटे गोटे टर्म हो जदि एमतीका गोटे वारेस्ट कंडीशन आसे कौन ना कौटे आम ताप आगुरी प्रिपेयर भी हो पारि यूनियन आउ कौन फायदा ठीक जमी आम सरकार सब जिनस आम प्रोटेक्ट कर लोकलोचन को आनीपर आम ता एगेनेस्ट कथा उठे पार कंपनी द्वारा भी होता त्रुटि जमती फीड क्वालिटी हो चिक क्वालिटी हो कमिशन रे काटिबा हो किंबा हिडन चार्जेस काटिबा हो किंबा कंपनी सर्विस भल न होबा ए सब ऊपर आम कंपनी सहित भी नेगोसिएशन कर सहित बारंबार आम कथा यार समाधान दिगरे यूनियन चेष्टा कर आउ कौन कर यूनियन द्वारा यूनियन आउ गोटे फायदा है आमे ब्लॉक रे जो सब फार्मर अच्छा डिस्ट्रिक्ट रे जो सब फार्मर अच्छा देखो आमर ए मीटिंग पूर्व प्राय फार्मर सहित जानी नी कि धीरे धीरे आम भितर जनाशुना हो संपर्क बढ़ुची नेटवर्क बढ़ुची आम ब्लॉक स्तरीय जिला स्तरीय राज्य स्तरीय फार्मर मान नेटवर्क हम नेटवर्क सब बहुत गुड़े जिनस को फायदा दिए कौन फायदा दिए आम जदि दरकार पड़ुची ताहले आम कोऑपरेटिव सोसाइटी बनै पारिबा फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बनै पारिबा या द्वारा भी आम फार्मर सर्वांगीन उन्नति कर निजर गोटे गोटे बिजनेस मॉडल आनी पारिबा या द्वारा भी आम जो एमएनसी मान द्वारा हवाक शोषण भी आम किसी मात्रा प्रोटेक्ट कर
देन सबुठ जरूरी जिनस बर्तमान तो कुकुड़ा चाषी कौन सिस्टम ही तैयारी आम सिस्टम तैयारी करवा और सिस्टम को ठीक करने दिगरे भी यूनियन आमर बहुत गुड़े स्टेप नहीं पार केवल एतिक नहीं फार्मर ज्ञान कौशल नुआ टेक्नोलोजी नुआ प्रोडक्ट विषय जानापी बोली बहुत गुड़े एग्जिबिशन टू नहीं ट्रेनिंग सेसन टू नहीं एसबू जिन भी आम यूनियन माध्यम नहीं पार जोड़ा कि बेसिक नीड सब फार्मर पर जो सब जिन बहुत दरकारी या छाड़े केवल जे पैसा पैसा सेमती ना आम सोशल एक्टिविटी करमती कौन सी गोटे प्राकृतिक दिव्यावक समय लोक साहाय्य करवा ब्लड डोनेशन कैंप सांस्कृतिक कार्यक्रम बहुत गुड़ाए माध्यम फार्मर सोशल इकोनॉमिकल एंड फ्यूचर को आम स्ट्रॉन्ग करि आशा करुच्ची वीडियो बहुत लंबा है आउ कौन भी टॉपिक पर कथा हवानी फार्मर आगु को जो सब बहुत बड़ बड़ प्रॉब्लम अच्छी से सब प्रॉब्लम को आपन को लगुच कि आप एका जड़े ए सब प्रॉब्लम एगेन्स्ट लड़ी पारे जदि लड़ी पारे ताहले आमको सब चाषी मान को गोटे जगह करा पड़ो एकत्रित करा पड़ो आउ ए सब एगेन्स्ट आम धीरे धीरे लड़ी आरंभ करवा नाई बोले आज NGT आणला गोटे नियम काली स्टेट पॉल्यूशन बोर्ड आ गोटे नियम आनिबो देन सेंट्रल पॉल्यूशन बोर्ड आ गोटे नियम आनिबो धीरे धीरे कौन हम ना प्राय फार्म आमर गाँ पाखे बा जनबसती पाखे से सब फार्म बंद कर दिया जिवो पॉल्यूशन ना रे आपन छोट छोट फार्म को बंद कर दिया जिवो बड़ फार्म पाई बोली प्रोजेक्ट बाध्य करी आपन आगे रखाबो जदि से प्रोजेक्ट को आपन जाउचंदी कंपनी लाभ सी मशीनरी बिकिदेला जदि से प्रोजेक्ट को जाउचंदी बैंक रो लाभ सी आपन को लोन दे देला सरकार को भी बेनिफिट गला किंतु फार्मर से लोन रो प्रेशर आउ बिजनेस को न चलई परिबा न करि परिबा बा बिजनेस ट्रैक चेंज करबा ए तीनडारे फसिकरी कोन ना कोटे फार्मर भविष्य अंधार हो जिवो बोली मते लागुची आशा करी वीडियो सब गुड़ाक पॉइंट को आप थरक बाबू दिथर देखूँ जदि आवश्यक पड़ी 2 ରୁ 4 थर वीडियो को देखूँ आउ ए वीडियो को सब फार्मर जाके पहुँचेबार दायित्व आपण मैंने नियंतु कारण जदि आज फार्मर निजपाई किसी भी चिंता करनी आगु को फार्मर पर भी कई चिंता करेंगे ये जिनटा को आम सब ध्यान रखि वीडियो को लास्ट जाके देखि चैनल को एत सुंदर भल पाइबा देथिबारु आ विशेष करी पोल्ट्री यूनियन को आपण माने एत सुंदर सपोर्ट करथिबारु समस्त को विशेष धन्यवाद।